पूरा आवे छे ना पूरा आवे जो ऑटो से ले गेल सोचले मोटरसाइकिल से आवे छे इतना बड़का मोटरसाइकिल से आते एको रुपया नहीं ना दिलिए 31,000 के सामान फ्री मिलेली फ्री में हो मन देवे बाद में देवी महीने में देवी चुपे रह बोलिए अभी तो औरो ले नहीं उन्हें से खोल दो वो बगल से खुलता ही किधरों से खोल कर आ रहे हैं छोड़ो खोले के चीज होने से देखे बरहे खोले वाला है अलग वाले है सब बगल ले ले ऊपर से ये मारने शुरू कर दो पकड़ दो आराम से सीधा तो फिर लागे हमरा उहे सीधा उधरे सीधा लगा सीधा ये बैठी मार लेते हैं तीन से इन्हीं के चीज ना तीन ते कई कितना मजबूत काम कर रहे हैं पूरा सीना में दिए पूरा भी तू इधर टूल एडिक्टर सीधे के इसका सब पढ़ना ही होगा मुझे लगा वैसे नहीं मगर ले ली पकड़ियो नीचा पकड़ तो पकड़ ए टूल पर लाता है इधर सीधी नहीं आती ऊपर जो तो मिल को पैक दे लेंगे मीनापुर से आवे सामान कर रखिए समार का बिंदु रखेगा पकड़ नीचा पकड़ा ना पकड़े बड़ी बाप रे बाप पूरा बड़का है एक छतरियो चाहिए डबल छतरी उतरी कुछ नहीं लगा के छतरी वाला खड़ा होकर बंदा हट तक है कि बाहर जा दे हट तो मेरे घर और कुछ है एगो और टूल है रिमोट होते देखा तो हाँ ये फूट है रिमोट में कहां देखी देखा ना हो चुप देखे इधर है रिमोट छोड़ा हाई रिमोट नहीं में कुछ है रिमोट हाई के रिमोट इधर पूरा फोटो है भाई टूट गया तो टूट गया 10,000 का जाता ही देखे देखा इसे तभी का जाता है पेचकस लावा पेचकस खोल कर कथी है पेचकस लावा टूल है, टूल टूल। रखा ना पेचकस लावा ना थोड़ा सब हटाई के मगर वर्षा बुन्नी में ने रखे के ना वर्षा बुनी में ही रहे वाला है जब भीजल है चुगल है रति तो डबल बेचना टूल तो होती काम पहले कर ले। कहले होती तो टूल छोटा तीन लेती तो बढ़िया 400-500 में टूल होती जाने वो ना रहू जो रख दी तो रह का जा आधा खरीद दे कल में लागल दे गूगल स्टैंड वाला रिमोट है तो अरे साला कांटे दिन नहीं जले थे कि होते तो पूरा सामान दे रहे होते कि इतना बुड़बक थोड़े कैसे वाला सिस्टम में ना दिए इस लेके वही में धरा दो कोई में अरे सब धरा ले तो रुक नहीं मगई चुपई जो न तो नहीं कोई भी चुप कर रहा तो भागन तो दे करे दही जे करे थी से अले रहे से कस बड़का नहीं बड़का ना तो वो ऐसा रोक है ऐसा नहीं वो आय चढ़िया उसे कैसे कहबे ले ले रही दू गो हम मुहे वाला ले ले रही कहां दूगो है एक एगो दिमाग खराब पर दू गो रह जे दू गो होता ही देखो ना तो कहां है तुमने खोले बड़े कैसे तो हमने कैसे पूछी एगो होइए ना सागल है फुल बुला ली देख रहे एगो हेदल नीचा गिरल है तो दे रहे हेदल उठा के दहु न हम बारी अथी करई अरे वैसे पकड़ के निकल सहीते ना दे रखा ना नीचे तो बात में सही दिया जे कोई चलो कसरा पकड़ छोरियो में तो सही तुर मोबाइल कहाँ दिया देखो
डब्बा और कुछ नहीं फेंक फाक करियो ठीक है सब रखते एक जन डब्बा फेंकते कथी काम से की टीवी ऊपर नौ से कैसे की चले से चलो अभी कुछ न फेंकते गलती कर ली हम कस कर दे गलती कर ली अगर चेक करे के चाहे टीवी देख के न चल गए खाली ऐसे हल्के सानी चुपचाप ऊपर नहीं रह जाए चुपचाप रह। स्पीकर उल्टे जगह दे ले देखो दे साइड में नीचे तो इन सब है में है सब कुछ कथी पर चलावे के है सब यहाँ एक दो मेमोरी कार्ड है हैं मेमोरी कार्ड है हां मेरे पास तो है सब ऑनलाइन चलते हैं मतलब मेमोरी कार्ड जानो के छोड़ दो छोटका मोबाइल में ही तो खाला गाना के रुको ना चल हटाओ वजन था लंबा है वजन कते का एकदम वजन थोड़ा है छोड़ दो बढ़वा दिया कॉल का और एक साइड में टिका रुका ना रुको ना बोला ना अभी कहता हूं तो ओइथे देखते ही चेक करके तब ना ओकर अथी पूरा लेवे के होते अरे बोर्ड खराब है क्यों कौन बोर्ड सी सब बोर्ड अच्छा खाली में बत्ती ना जरल है बोर्ड खराब ना बंद कर वीडियो हो गई बहुत बोल